अरे अंकल इतने खुश क्यों हो रहे हो? क्या 2000 के पेट्रोल की जगह 200 का पेट्रोल डाल दिया? अरे अंकल पेट्रोल डाल दो गाड़ी में, कल सुबह परवेल निकलना है। अरे अभी भी नहीं सुन रहे अंकल, दिमाग खराब हो जाएगा मेरा। खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा, मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा।